It's been a year since it happened. Exactly a year since we last covered the story. At the time when I first came to this house, Chutki was just 8 months old. Her sister was 2 years old and they were living with her parents. Their living conditions are still the same, but their world has completely turned upside down. Chutki was found on the morning of 28 January 2018, raped and abandoned. She was allegedly raped by her own cousin. The cousin eventually confessed to the crime. He said he'd committed it under the influence of alcohol. He's currently in custody and the case continues. At the time when I first visited the house was abuzz with activity. The Supreme Court had intervened in the case, the media had gone into the tizzy, people had come in offering funds, the Quint itself had set up a crowdfunding campaign that a lot of you contributed to. Everybody was here, everybody wanted to help the 8-month-old baby. But public memory is fickle and crowds often dwindle. A year later, are there any objects or memories that the family is still holding on to? How is Chutki doing? How's her family doing? We'll tell you through this video. ये बच्चे का दूसरा ऑपरेशन हुआ था एम्स में, उसकी छुट्टी का पैसा। बहुत सारे हैं इसमें। जाते हैं हमारी बच्ची के लिए इंसाफ मांगने वहाँ जज साहब के पास। देखा कब इंसाफ सुनाए, कब इंसाफ दे हमारी बच्ची को। वह इंतजार करके आ जाते हैं। हर बार यही बोला जाता है कि आज तारीख है, मतलब जब भी बयान लेते हैं तो फिर अगले तारीख कर देते हैं। रिपोर्ट आ गया, उसके डीएनए टेस्ट हो गया, उसके मैच कर गए। क्या आपको कभी थका सा लगता है दीदी, मतलब ये 1 साल से आप वेट कर रहे हो इतने सारे? हाँ मुझे वो टेंशन होती है कि मैं रोज सोती हूँ, मुझे जब तक नींद, मतलब जब तक इसको इंसाफ नहीं मिलेगी तब तक मुझे शांति नहीं मिलेगी, मतलब मुझे टेंशन सी होती है। ये बच्ची की दवाइयों के पेपर, ये दवाई लेके आए, ये टेस्ट हुआ था, पैरों का टेस्ट। इतने ऑपरेशन हो चुके इसके, बच्ची के शरीर में रह क्या गया इसमें? देखो दीदी, डॉक्टरों ने लिखा है कि तीसरा ऑपरेशन और हो सकता है। मुझे इंग्लिश नहीं आती, हिंदी में होता तो पढ़ लेता था। Every time the family goes to court to attend the hearing, they'll go as an entire unit. All 4 of them, they sit in court the entire day, and I've seen them hoping and waiting for the fact that this is the day. This is the day that it all magically wraps up. This is the day that their daughter's rapist gets punished. This is the day that they come away with justice. But I keep explaining to them that that's not exactly how it happens, and that the justice system takes its course of time. I keep explaining to them that despite the fact that this particular case got so much media attention, the fact that the Supreme Court intervened, that the media covered it, that the fact that she's a child survivor still doesn't mean that their case is any closer to getting justice. But they understandably don't understand. So I sit and I wait with them. But how long will they wait? जब मैं वापस आई थी 12:30 करीब, तो मेरे बड़ी वाली लड़की खेल रही थी बाहर और छोटी वाली लड़की रो रही थी। फिर मैंने पैजामी उतार के देखी तो पेशाब की जगह से खून निकल रहे थे। मैं घबरा गई एकदम, मुझे चक्कर आने लगा। सूरज का आवाज़ दी कि सूरज अंदर आया था क्या, तो उन्हें कुछ बोला नहीं, अपनी बीवी को फ़ोन मिला रहा था। फिर वो घबरा गया, फिर वो ऊपर चला गया, कमरे में चला गया।
सूरज का जो परिवार है क्या वो अभी भी यही रहता है? उसकी बीवी रहती है, अभी भी रहती है उसकी बीवी ऊपर ही। आपसे कोई बातचीत होती है? नहीं, बातचीत नहीं होती। उन्होंने कैश दबाने की कोशिश कर रहे हैं कि कैश दबा दो, मकान के पेपर ले लो, घर के पेपर ले लो, पैसे ले लो। अब मैं कैश वापस नहीं लेना चाहती। हम यहाँ रहना ही पसंद नहीं करेंगे। हम देखेंगे कहीं और रहेंगे, लेकिन ऐसे गंदे इलाके में नहीं रहेंगे जहाँ परिवार वाले अपनी बच्चियों के साथ ऐसा घिनौना काम करते हैं। तो इसके बारे में आपने सोच लिया है कि कहीं और जाना है? हाँ जी। पहले से डर डर सी थी जब शुरुआत में, जब हॉस्पिटल में थे, ऑपरेशन हुआ था, जब डर सा डर मतलब किसी के मतलब पास भी नहीं जाते थे, इतना डर सा शुरू में था। और अभी खुश रहते हैं, अभी खेलते रहते हैं, अभी उतना पता नहीं है, छोटी है। मेरी और एक लड़की है, वो अभी बड़ी, अभी 3 साल की हो गई है। अभी और 2-3 साल के बाद 5 साल की हो जाएगी, जब वो जानने लग जाएगी, ज़्यादा बोलने लग जाएगी, फिर लोग हम नहीं बोलेंगे तो कोई और बोल देंगे उसको कि तेरे बहन के साथ ऐसा हुआ वैसा हुआ। मैं नहीं चाहती कि जब मेरी बेटी के साथ हुआ, बड़ी बेटी के साथ बीते ऐसे। इस वजह से मैं डर लगता है कि इसको ना पता चले। पापा। बोल मम्मी। पापा। मम्मी। हाँ मम्मी। बोल बाबू। मम्मी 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 मम्मी। बोल मम्मी। कौन कौन है बाबू? ये कौन कौन है? ये बड़ा बाबू और तू। बच्चियों को घुमाने लेके जाते ताकि खेलती रहे, इन चीजों को दिमाग में नहीं ले। तो ठीक है, बच्ची जैसे कि हम उसे घुमाते हैं, जैसे कि मंडी चले गए कुछ सामान खरीदने, तो ऐसे उसे यानी कि पिछली बातों में सोचने नहीं देते, घुमाते रहते हैं। हम बहुत खुश हैं दीदी, क्योंकि भगवान ने 2 बेटियां दी है। हम ये चाहते हैं कि बच्ची इतनी बड़ी बने जो अपने मम्मी पापा का नाम रोशन करे, कोई भी कहीं भी जाए तो ये बोले कि उसकी बेटी है।